बात करेंगे लेवोकफ टैबलेट के बारे में। इसकी मैन्युफैक्चरिंग लेबोरेट फार्मास्यूटिकल से की जाती है। इसके अंदर कंपोजिशन पैरासीटामोल 325 mg प्रेजेंट होता है, फिनाइलएफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 10 mg प्रेजेंट होता है और सिट्राजिन 5 mg प्रेजेंट होता है। ये एक एंटी एनाल्जेसिक, एंटीपायरेटिक, एंटी एलर्जिक मेडिसिन होती हैं जो पेशेंट सूखी खांसी से परेशान है, स्मोकिंग करने के बाद खांसी से परेशान है और सीने के अंदर एलर्जी सी रहती है खांसते टाइम, तो वो ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इसको आप मेडिकल स्टोर से ज़रूर यूज़ करें। एक टैबलेट सुबह में, एक टैबलेट शाम में एडल्ट को लेनी चाहिए और चाइल्ड के लिए डॉक्टर से कंसल्ट करें। और ऐसी मेडिसिन से रिलेटेड शॉर्ट देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें, लाइक करें।